हेलो वीवर्स, मैं डॉक्टर रचना होम्योपैथिक फिजिशियन। आज क्रॉनिक कफ की होम्योपैथिक ट्रीटमेंट बताएंगे जो विदाउट एनी साइड इफ़ेक्ट क्योर करती है। क्रॉनिक कफ मीन्स होता है कफ लॉन्ग लास्टिंग एंड फॉर 8 वीक्स फ्रॉम इन एडल्ट एंड 4 वीक इन चिल्ड्रन दैट आर द क्रॉनिक कफ। अगर ज़्यादा समय से हो रहा है और आपको 8 हफ्तों से ज़्यादा कफ आ रहा है बड़ों में, एडल्ट्स में, तो ये क्रॉनिक कफ है। और बच्चों में अगर 1 मंथ से ज़्यादा कफ आ रहा है और ट्रीट नहीं हो रहा तो भी ये क्रॉनिक कफ है। क्रॉनिक कफ के कारण क्या होते हैं, ये किस तरीके से डेवलप हो जाता है क्रॉनिक कफ? पोस्ट नेजल ड्रिप, अस्थमा, GERD कंप्लेन, इन्फेक्शन, COPD, ब्लड प्रेशर, ड्रग एलर्जीज, इन्फेक्शंस एंड इन्फ्लामेशंस लाइक and infectious disease such as bacterial, viral and parasites, ये कॉजेज़ होते हैं। एंड अदर हेल्थ इश्यूज, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर के कारण क्रॉनिक कफ अपीयर होते हैं। साइनिंग सिम्टम ऑफ क्रॉनिक कफ, कोल्ड, रनिंग नोज, स्नीजिंग, सोर थ्रोट, थ्रोट पेन, ड्राइनेस इन थ्रोट, फ्लम, हॉर्नेस, बीजिंग, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग, हार्ट बर्न, sour taste in the mouth, during cough, urine discharges and red face, itching, slight fever any time of during cough and vomiting, white mucus discharges, ये साइनिंग सिम्टम्स होते हैं क्रॉनिक कफ में। और माइल्ड हेडेक, अगर आप क्रॉनिक कफ से सफ़र कर रहे हैं तो ये मेडिसिन आप यूज़ कर सकते हैं। बट होम्योपैथिक मेडिसिन बताने से पहले आपको बता दें कि ये मेडिसिन से कॉमन मेडिसिन है, आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि क्रॉनिक कफ अगर 8 वीक से ज़्यादा और 1 मंथ से ज़्यादा चिल्ड्रंस में है तो आपको होम्योपैथिक कंसल्ट करना चाहिए, क्योंकि होम्योपैथी में आपको इम्यूनाइजेशन, केस टेकिंग, कॉन्स्टिट्यूशंस के बिहाफ पे मेडिसिन दी जाती हैं जिससे कि आप कंप्लीट क्योर हो सकते हैं। आप नियर बाई होम्योपैथी MD, किसी भी होम्योपैथी MD डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं। बट अगर आपको 8 या 2 मंथ से है, 3 मंथ से कंप्लेंट्स हो रही है, अभी रिसेंट में स्टार्ट हुआ है और अभी मेडिसिन लेने के बाद भी आप क्योर नहीं हो रहे, तो ये मेडिसिन आप ट्राई कर सकते हैं, इससे आप क्योर हो सकते हैं। बट आपको 50 to 60% ही चांसेस रहेगी। अगर आपके सिमिलरिटी सिम्टम्स हैं तो आप 101% क्योर हो सकते हैं। बस सिम्टम्स में डिफरेंसेस है तो आपको टेम्परेरी रिलीफ के चांसेस बनते हैं, क्योंकि होम्योपैथी में सिमिलरिटी एंड सिमिलबस के बिहाफ पे ही ट्रीटमेंट दिए जाते हैं। जो इस मेडिसिन इस वीडियो में डिस्क्लोज कर रहे हैं ये सिम्टम के बिहाफ पे ये कॉमन मेडिसिन है, आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं। जैसे मैंने अभी बताया, आपको अगेन रिपीट कर रही हूँ, अगर अदर हेल्थ इश्यूज़ है तो आपको होम्योपैथी कंसल्ट करना चाहिए। होम्योपैथी में एक मदर टिंचर है और एक पाइकोमिक मेडिसिन है। फर्स्ट मेडिसिन से मदर टिंचर सिनेगा 15 ड्रॉप्स 3 टाइम्स अ डे फॉर 12 वीक के लिए यूज़ कर सकते हैं। मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक, बिफोर लंच एंड आफ्टर फूड नाइट, लिक्वम वाटर में, एक हाफ कप वाटर में गर्म पानी में आप इन्हें यूज़ कर सकते हैं 15 बूंदें। साथ में नेट्रोम्यूज 6x 2 टैबलेट 3 टाइम्स अ डे फॉर 12 वीक के लिए यूज़ कर सकते हैं। 2 टैबलेट्स मॉर्निंग एम्प्टी स्टमक, बिफोर लंच एंड आफ्टर 2 टैबलेट्स, 6 टैबलेट्स पर डे। ये 2 मेडिसिन है, आप 2 मेडिसिन साथ में यूज़ कर सकते हैं। एटलीस्ट 1 मंथ 2 मंथ्स यूज़ करके ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको हीलिंग है तो आप इससे, जैसे 12 वीक्स बोला है, आप इसे फॉलो करिए। इनकेस अगर आपको 1 वीक 2 वीक्स 3 वीक्स में भी इम्प्रूवमेंट्स नहीं समझ में आते हैं, इम्प्रूव नहीं हो रहा है, तो आपको इमीडिएटली होम्योपैथी कंसल्ट करना चाहिए। होम्योपैथी कंसल्ट साथ में डाइट इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है, पिकल्स अवॉइड करना है, विटामिन C से रिलेटेड फूड्स अवॉइड करने हैं, सीक्रेट फूड्स अवॉइड करना है, एक्सेसिव सॉल्ट, एक्सेसिव शुगर अवॉइड करना है, डाइट इंस्ट्रक्शंस को प्रॉपरली फॉलो करना है। क्रॉनिक कफ से रिलेटेड अगर कुछ क्वेश्चंस पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं।